नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जॉब वैकेंसी में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एसएसबी हेड कांस्टेबल के बारे में। ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इसका रिज़ल्ट कब तक आने की संभावना है, टाइपिंग टेस्ट कब तक होगा इसकी जॉब प्रोफाइल क्या रहने वाली है और सैलरी आपको इसमें कितनी मिलेगी। सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लेना। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करना दोस्तों। तो शुरू करते हैं इसकी जॉब प्रोफाइल से। इसकी जॉब प्रोफाइल रहने वाली है दोस्तों, अच्छी और बेहतरीन जॉब है, हाई प्रोफाइल और ऑफिशियल जॉब है, पोस्ट अच्छी है इसमें। और छुट्टी की बात कर ले तो इसमें साल में 2 महीने की ईएल की छुट्टी मिलेगी और 15 दिन की सीएल की छुट्टी मिलेगी, यानी टोटल मिला के 1 ईयर के अंदर आपको 70 या 75 डे की छुट्टी प्रोवाइड की जाएगी। फैमिली के साथ आप इसमें रह सकते हो, फैमिली अलग होगी इसमें। ठीक है दोस्तों, आपको रहने के लिए अलग से फैमिली रूम दिया जाएगा। सैलरी की बात करें तो ट्रेनिंग ग्रोस सैलरी इसमें 38,000 रहेगी, यानी ट्रेनिंग के दौरान आपकी 38,000 रुपये आपकी सैलरी रहने वाली। और आफ्टर ट्रेनिंग में 40 से 45,000 सैलरी इसमें रहने वाली है आपकी दोस्तों। तो ये तो हो गई इसकी जॉब प्रोफाइल और सैलरी के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं इसका एग्ज़ाम कब होगा। दोस्तों इसका एग्ज़ाम रिज़ल्ट कब आने वाला है, इसका एग्ज़ाम रिज़ल्ट दोस्तों मई के लास्ट वीक, जून के फर्स्ट वीक तक आने की संभावना है। दोस्तों इसका रिज़ल्ट मैं आपको बता दूं कि इसका रिज़ल्ट पूरी तरह से तैयार है। इसको रिलीज इसलिए नहीं किया जा रहा है क्योंकि एसएसबी एचसी का हमेशा से ट्रेंड रहा है कि रिज़ल्ट डिक्लेयर करने के 10 या 15 दिन बाद ही टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है। तो आप लोगों को पता है कोविड-19 के केस काफ़ी ज़्यादा बढ़ने के कारण अभी इसको रिलीज़ नहीं किया जा रहा है। बस दोस्तों यही कारण है, क्योंकि इसका रिज़ल्ट तैयार पड़ा है आपका, तो इसे डिक्लेयर इसलिए नहीं किया जा रहा है क्योंकि कोविड-19 के केस दिन ब दिन हमारे भारत देश में बढ़ते जा रहे हैं। और अगर इसे रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए तो इसका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा 10 से 15 दिन बाद ही। तो इस कारण से अभी इसका रिज़ल्ट डिक्लेयर नहीं किया जा रहा है। हालांकि इसका रिज़ल्ट तैयार है आप लोगों का। तो आप लोग अपनी टाइपिंग पे ध्यान दीजिए और अपनी पूरी तैयारी रखिए, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम है। मई के लास्ट वीक और जून के फर्स्ट वीक में इसका रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा और साथ ही साथ जून के अंदर ही आपका टाइपिंग टेस्ट भी लिया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों मेरा यही कहना है, आप अपनी पूरी तैयारी रखें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक लिए जय हिंद, जय भारत।